लोगों का टॉपिक है डी ब्रॉगलीज वेव इक्वेशन, वेवलेंथ ऑफ मैटर एंड इलेक्ट्रॉन, उस पे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस। जी हाँ, बात यहाँ डी ब्रॉगली की करनी है। राजघराने, फ्रांस के राजघराने का लड़का राजकुमार, लंबी चौड़ी विरासत मिली थी इसे। इसकी पहली डिग्री हिस्ट्री में थी। 1914 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर शुरू होता है। इसकी जॉब रहती है आर्मी में, रेडियो कम्युनिकेशन में कुछ काम था, इनको मिला था। अब यहाँ से एक नया सिलसिला शुरू होता है दोस्तों। इनका इंटरेस्ट आया रेडियो कम्युनिकेशन में। इनके लिए पहले से ही आइंस्टाइन ने, मैक्स प्लैंक ने ज़मीन तैयार कर रखी थी कि लाइट पार्टिकल नेचर और वेव नेचर दोनों शो करता है। सारी ज़मीन इनके लिए तैयार थी, लेकिन हिम्मत की दाद देनी होगी कि हिस्ट्री बैकग्राउंड का डी ब्रॉगली, राजघराने का लड़का, क्या कुछ देता है फिजिक्स के फील्ड को, आज हम लोग पढ़ते हैं। डी ब्रॉगली ने ये कहा कि आइंस्टाइन का ये कहना E = h न्यू पूरी तरह सही, आइंस्टाइन का ये कहना E = m×c² पूरी तरह सही। ये दोनों ही एनर्जीज हैं एक ही चीज के लिए इक्वेट किया इन्होंने। न्यू = c/λ m×c², लैम्डा = h/m×c, मास × स्पीड, मोमेंटम। ये फार्मूला बन के तैयार हुआ लैम्डा = h/, मोमेंटम। डी ब्रॉगली ने कहा कि हर एक पार्टिकल जिसके पास मास है और जिसके पास स्पीड है, मतलब मोमेंटम होगा, उस हर एक पार्टिकल के लिए हर उस पार्टिकल के साथ वेवलेंथ एसोसिएटेड होगा। लैम्डा = h/mv। ये सारे डी ब्रॉगलीज इक्वेशन हैं। कोई हाई फाई चीज़ नहीं है, नाम से लगता है डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ। बात बड़ी सिंपल सी है। ऑल द पार्टिकल्स ऑफ द नेचर हैविंग मास एंड स्पीड इज एसोसिएटेड विद डी ब्रॉगली वेवलेंथ। यहाँ एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप कह सकते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के पास डी ब्रॉगली वेवलेंथ नहीं होता, बिकॉज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आर जनरेटेड बाय एक्सेलरेटेड पार्टिकल्स। जिन पार्टिकल में, जिन चार्ज पार्टिकल में एक्सेलरेशन होगा, उनके साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव एसोसिएट होती हैं। लेकिन यहाँ पे तो स्पीड कांस्टेंट है, इसलिए इस बात को ध्यान रखेंगे। डी ब्रॉगली वेवलेंथ इज नॉट एसोसिएटेड विद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। हाईलाइट कर लें आप इस बात को। अब यहाँ से क्वेश्चंस बनने शुरू हो जाते हैं। आप लिख सकते हैं क्वेश्चन, 2 पार्टिकल्स A and B, बिल्कुल सिंपल लेवल का क्वेश्चन। 2 पार्टिकल्स A and B having same mass, speed of A is twice of speed of B. Compare their de Broglie wavelength. Speed of A is twice of speed of B. Compare their de Broglie wavelength. लैम्डा A h/, मास, दोनों के मास बराबर है, क्वेश्चन में दिया गया है। रेशियो लेना है, VB/VA, VA twice of VB। तो फार्मूला आ गया, रिजल्ट आ गया 1/2। जाहिर सी बात है, जिस पार्टिकल की स्पीड ज़्यादा होगी उसका डी ब्रॉगली वेवलेंथ कम होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। तो सिंपल सा एक क्वेश्चन आ गया। अब हम लोग देख सकते हैं डी ब्रॉगली वेवलेंथ के अलग अलग फॉर्म। हेडिंग दे सकते हो आप, डी ब्रॉगली वेवलेंथ
in terms of kinetic energy of particle. de Broglie wavelength in terms of kinetic energy of particle. Since काइनेटिक एनर्जी वेल नोन फार्मूला क्लास 11 से चलता चला आ रहा है, काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू पी स्क्वायर बाई 2m, तो P इज इक्वल टू अंडर रूट 2m काइनेटिक एनर्जी, सिंस लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन p, आप यहाँ वैल्यू पुट कर दें 2m काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू पी स्क्वायर बाई 2m, p इज इक्वल टू अंडर रूट 2m काइनेटिक एनर्जी, सिंस लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन p, क्योंकि हमारा काम क्या है कि वेवलेंथ, डी ब्रॉगली वेवलेंथ इन टर्म्स ऑफ काइनेटिक एनर्जी, इसलिए सारा काम मैं किया। ठीक, तुरंत क्वेश्चन करते हैं। प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन मूविंग विद सेम काइनेटिक एनर्जी, which one has higher de Broglie wavelength? Electron and proton moving with same kinetic energy. क्वेश्चन में किसकी बात की जा रही है? डी ब्रॉगली वेवलेंथ की बात की जा रही है, काइनेटिक एनर्जी की बात की जा रही है, मास मालूम है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज लेस देन मास ऑफ प्रोटॉन, दोनों की काइनेटिक एनर्जी क्या है? सेम है, तो मास के अंडर रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया, जिसका मास कम होगा उसकी डी ब्रॉगली वेवलेंथ ज़्यादा होगी, तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन इज मोर देन डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ प्रोटॉन। क्लियर? सिंपल सा क्वेश्चन था एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन। ग्राफ, हर टॉपिक की खास बात होती है, आपको अच्छे क्वेश्चंस आपको ग्राफ में ज़रूर मिल जाते हैं और उनसे आपको मार्क्स भी अच्छे मिलते हैं। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ लिखा हूँ मैं, डेटा की ज़रूरत पड़ेगी, डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन का फार्मूला है ये, इसको साइड में रहने दीजिए आप। क्वेश्चन, हाउ डज डी ब्रॉगली वेवलेंथ of any particle varies with kinetic energy, for given mass। अंडरस्टूड है, कही रहा हूं मैं, फॉर एनी मास, फॉर गिवन मास। अभी तो बेटा हम लोग ये टॉपिक पढ़ रहे हैं, हम लोगों को मालूम है, यही फार्मूला पढ़े हैं, इसी पे क्वेश्चन करना है। मेन चैलेंज एग्जाम में ये होता है कि हाउ टू आइडेंटिफाई द फार्मूला ऑन विच यू हैव टू वर्क। सो फॉर इट यू हैव टू रीड द क्वेश्चन मेनी टाइम्स। द क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट वेवलेंथ, क्वेश्चन इज टॉकिंग अबाउट काइनेटिक एनर्जी एंड मास। ऑलराइट, कहोगे सर जी वेवलेंथ तो आ रहा था हमारे आइंस्टाइंस के इक्वेशन में भी, लेकिन नहीं, वहाँ पे क्या बात होती है कि कोई फोटॉन होगा, वो इंसिडेंट करेगा, टकराएगा, फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, वहाँ ये सब बातें होती हैं। यहाँ बिल्कुल इंडिपेंडेंट बात हो रही है कि एक कोई पार्टिकल है, उसका मास जाहिर सी बात है फिक्स है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी के साथ साथ डी ब्रॉगली वेवलेंथ कैसे चेंज होगा। तो तुरंत आपको फार्मूला स्ट्राइक करेगा, अंडर रूट 2m काइनेटिक एनर्जी। क्वेश्चन थोड़ा सा भी आप चेंज कर लें, हाउ डज 1 अपॉन, क्योंकि पहले लेवल 1 क्वेश्चन हम लोग करेंगे, हाउ डज डी ब्रॉगली वेवलेंथ
वेरी विद 1/√, काइनेटिक एनर्जी। सिंपल इजी टू टफ चलेंगे हम लोग। तो ग्राफ हम लोगों को किसके बीच बनाना है, ध्यान दीजिएगा, मास कांस्टेंट है, ये काइनेटिक एनर्जी के नहीं ग्राफ बनाना है, 1/√, काइनेटिक एनर्जी के साथ बनाना है। तो ये इसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है, तो सिंपल सा ग्राफ हो जाएगा। काइनेटिक एनर्जी स्ट्रेट लाइन, ये पूरी चीज इसके साथ आपने इसका ग्राफ बनाना है। ऑलराइट, तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन आ जाता है ग्राफ पे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, लिखिए, एटम न्यूक्लियाई वाले वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को कराना चाह रहा था, लेकिन तब तक बच्चों को डी ब्रॉगली वेव इक्वेशन ये नहीं मालूम रहता है, इसलिए वहाँ रोक दिया। तो एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन एटम न्यूक्लियाई के वेटेज में भी काउंट हो सकता है, ड्यूअल नेचर में रहेगा, पेपर में किसी चैप्टर का हो। क्वेश्चन लिखिए, विद हेल्प ऑफ डी ब्रॉगलीज हाइपोथेसिस, विद हेल्प ऑफ डी ब्रॉगलीज hypothesis, how will you justify Bohr's postulate of angular मोमेंटम, बोर्स postulate ऑफ एंगुलर मोमेंटम। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दो टॉपिक्स को लिंक कर रहा है। देखिए, डी ब्रॉगली ने एक बात और बताई, न्यूक्लियस है, इलेक्ट्रॉन है किसी ऑर्बिट में, मास है उस इलेक्ट्रॉन के पास, स्पीड है ही वो चल रहा है, डेफिनेटली अ डी ब्रॉगली वेवलेंथ विल बी एसोसिएटेड विद दैट इलेक्ट्रॉन। इट इज nth ऑर्बिट। ये कौन सा ऑर्बिट है, nth ऑर्बिट। इसका रेडियस है r। तो ध्यान दीजिएगा क्या कहा डी ब्रॉगली ने, वेवलेंथ एसोसिएटेड होगी, तो वेवलेंथ फिगर में बना रहा हूं, एक वेव हो गई, एक लैम्डा हो गया, 2 लैम्डा हो गया, 3 लैम्डा हो गया। अगर ये 4th ऑर्बिट होता तो 4 लैम्डा होता, लेकिन ये nth ऑर्बिट है तो n लैम्डा। 1 2 3 4 5 6 इस तरह कितने लैम्डाज हैं, n लैम्डा है। क्लियर। और रेडियस क्या बताया हमें इस ऑर्बिट का, r। तो सरकमफ्रेंस क्या हो गया इसका, 2 पाई r। एक तरीके से आप इसका सरकमफ्रेंस कह रहे हो 2 पाई r। डी ब्रॉगली के हिसाब से आप कह रहे हो ये पूरी लेंथ क्या है, n लैम्डा। तो 2 पाई r इज इक्वल टू n लैम्डा। इसे एक इक्वेशन कह सकते हो, डी ब्रॉगली ने कहा। डी ब्रॉगली ये भी कह चुके, लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन mv। हम लोगों ने पाना क्या है, बोर्स पास्टुलेट, कोई नई बात नहीं, सिंपली आप इसे सॉल्व कर लो। 2 पाई r इज इक्वल टू n, इस लैम्डा की जगह ये वैल्यू पुट कर दें आप, h अपॉन mv, h अपॉन mv, mvr यहाँ ले गए आप। जब चीज़ें मालूम होती हैं तो प्रूव करना इजी होता है, क्योंकि आपको मालूम है mvr इज इक्वल टू nh अपॉन 2 पाई। चीज़ें सामने दिखती हैं, mvr इज इक्वल टू nh अपॉन 2 पाई। तो क्या हम लोगों ने प्रूव कर दिया, जस्टिफाई हो गया बोर्स पास्टुलेट ऑफ एंगुलर मोमेंटम। दोबारा देखें, डी ब्रॉगली के हिसाब से ये पूरी लेंथ क्या हुई, n लैम्डा। अगर वो nth ऑर्बिट है, पहले का हिसाब किताब मालूम है हम लोगों को, सरकमफ्रेंस क्या है 2 पाई r, एक इक्वेशन हो गया।
दूसरा डी ब्रॉगली नहीं बताया, लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन एम वी, दोनों इक्वेशंस को इक्वेट कर दिया, ये आ गया। क्लियर? तो ये छोटी छोटी बातें हैं, बड़ी एप्लीकेशन बेस्ड बातें हैं। अब हम लोग देखते हैं कोई चार्ज पार्टिकल है, वो किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर चल रहा है, डी ब्रॉगली टॉपिक लिख सकते हैं आप, डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ चार्ज पार्टिकल अंडर एनी पोटेंशियल। एक बात बहुत ध्यान देने की है, कभी कभी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि हेडिंग दे दी गई है डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ चार्ज पार्टिकल। तो अब बच्चा सोचता है कि लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन एम वी या लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट 2m काइनेटिक एनर्जी, ये चार्ज पार्टिकल पे अप्लाई होने वाले फार्मूले नहीं हैं। बच्चा सोचता है, बिल्कुल गलत है। उस चार्ज पार्टिकल का मास m है, चार्ज पार्टिकल की स्पीड v है, वो बाकायदा चल रहा है। डी ब्रॉगली वेवलेंथ पूछा जाए, अप्लाई कर दो, क्या दिक्कत है। चार्ज पार्टिकल का मास m है, चार्ज पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी के ई दी गिवन है डेटा के रूप में, डी ब्रॉगली वेवलेंथ पूछा गया, फाइंड कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि अगर पोटेंशियल दिया गया है कि एनी प्रोटॉन इज मूविंग अंडर पोटेंशियल 20 वोल्ट, व्हाट विल बी इट्स डी ब्रॉगली वेवलेंथ। तो दोनों बातें आप दिमाग में रखें। कोई चार्ज पार्टिकल है क्यों, पुरानी वीडियो में इस फार्मूले को बताया था मैं, वो पोटेंशियल V में है, तो उसमें कितनी एनर्जी आ गई, QV। वो चलेगा और चलेगा तो उसमें होगी काइनेटिक एनर्जी। क्लियर? ये एक कंसेप्ट है आपके पास, काम आसान। ऑलरेडी वी हैव डन लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन अंडर रूट 2m काइनेटिक एनर्जी, h 2m के ई की जगह q इंटू वी। ध्यान देना, ये पोटेंशियल है। क्या है ये? पोटेंशियल। मिल गया एक फार्मूला। प्रोटॉन का मास मालूम है आपको, प्रोटॉन का चार्ज मालूम, न्यूमेरिकल में गिवन होगा, फला वोल्ट के अंडर रखा गया है, वैल्यूज पुट किए, डी ब्रॉगली वेवलेंथ आ गई, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसी तरह ग्राफ बिटवीन लैम्डा एंड 1 अपॉन अंडर रूट वी, लैम्डा एंड 1 अपॉन अंडर रूट वी फॉर एनी पर्टिकुलर चार्ज, फॉर एनी पर्टिकुलर चार्ज मीन्स मास इज कांस्टेंट, चार्ज इज कांस्टेंट। जैसे हम लोगों ने इस इक्वेशन पे ग्राफ पढ़ा था अभी, लैम्डा और 1 बाई काइनेटिक एनर्जी के बीच। तो ये सब बड़े अच्छे क्वेश्चंस हैं। केवल ये डेरिवेशन, ये फार्मूला याद करने से काम नहीं चलेगा, आपको इसके एप्लीकेशंस जानने होंगे कि कहाँ कहाँ से अप्लाई कर सकते हो। क्लियर? सिंपल क्वेश्चन इसमें भी बन जाएगा, लिख सकते हो आप क्वेश्चन। अच्छा क्वेश्चन है, अल्फा पार्टिकल एंड प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल एंड प्रोटॉन moving in same potential region, moving in same potential region, compare their de Broglie wavelength, compare their de Broglie wavelength, alpha particle and proton अंडर सेम पोटेंशियल। ये भी सेम हो गया दोनों के लिए। ज़रूरत पड़ेगी हम लोगों को मास की और चार्ज की, मास की और चार्ज की ज़रूरत पड़ेगी हम लोगों को। मास ऑफ अल्फा इज 4 टाइम्स ऑफ मास ऑफ प्रोटॉन। ये बात शुरू से चलती चली आ रही है। चार्ज ऑफ अल्फा इज ट्वाइस चार्ज ऑफ प्रोटॉन, क्योंकि अल्फा पार्टिकल होता क्या है, न्यूक्लियस है, किसका,
2He4 का न्यूक्लियस, न्यूक्लियस मतलब 2He4 के न्यूक्लियस का क्या मतलब, 2 प्रोटॉन प्लस 2 न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास करीब करीब सेम होता है, तो ये क्या हो गया, 4 प्रोटॉन कह दो या 4 न्यूट्रॉन कह दो, और चार्ज के रूप में केवल प्रोटॉन है, तो चार्ज अल्फा का क्या हो गया, 2 प्रोटॉन के बराबर हो गया, और मास क्या हो गया, 4 प्रोटॉन के बराबर हो गया। ठीक, अब लैम्डा अल्फा, लैम्डा प्रोटॉन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, देख रहे हैं आप, तो ऊपर क्या आ गया, मास ऑफ प्रोटॉन, चार्ज ऑफ प्रोटॉन, मास ऑफ अल्फा, चार्ज ऑफ अल्फा, मास ऑफ प्रोटॉन, चार्ज ऑफ प्रोटॉन, रहने दें, मास ऑफ अल्फा लिख दिए 4 मास ऑफ प्रोटॉन, और चार्ज ऑफ अल्फा लिख दिए ट्वाइस चार्ज ऑफ प्रोटॉन। ध्यान से देखिए, सिंपल कैलकुलेशन, 1/√8, तो ये आ गया आंसर। तो कहने का मतलब ये है कि आपको कोई फार्मूला मिलता है, हालांकि हर वीडियो में मैं ऐसे देता चलूँगा आप लोगों को, कोई भी फार्मूला मिलता है उस पर तुरंत ग्राफ आप देखें, उस पर क्वेश्चंस आते हैं, तुरंत उस पर कंसेप्चुअल क्वेश्चंस देखें आप। ठीक है, क्लियर। रेशियो लिया, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था, तो अल्फा के सामने प्रोटॉन आया, प्रोटॉन के सामने अल्फा आया। पहले मैं बता दिया, मास ऑफ अल्फा 4 टाइम्स है मास ऑफ प्रोटॉन के, चार्ज ऑफ अल्फा ट्वाइस है। क्लियर। अब इसी फार्मूले को यूज़ करके हम लोग फाइंड कर सकते हैं डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन, डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन। फिर वही बात, सारे फार्मूले हम लोग लगा सकते हैं, लैम्डा इज इक्वल टू H/mv भी लगा सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी वाला भी लगा सकते हैं, लेकिन मतलब यह है डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन इन एनी पोटेंशियल, इन एनी पोटेंशियल। तो सारा कुछ काम हम लोग पहले कर चुके हैं। लैम्डा इज इक्वल टू H/√2m⁴ फार्मूला तैयार हम लोगों के पास। H प्लैंक कांस्टेंट 6.63 × 10⁻⁻34, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन 9.11 × 10⁻31, चार्ज 1.6 10⁻19 कूलम। जिस पोटेंशियल के अंडर निकालना है वो V लिख देंगे आप, V तो रहेगा ही। ये सब सॉल्व वगैरह करने के बाद 1.227/√V सॉल्व नहीं करेंगे वहाँ आप इसको याद रखेंगे, एंगस्ट्रॉम, ये ध्यान देना बेटा। तो ये डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन अंडर पोटेंशियल V, अंडर पोटेंशियल V। सिंपल न्यूमेरिकल रहेगा तो आपको केवल V दिया रहेगा, थोड़ा सा न्यूमेरिकल और ट्विस्ट करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया है आपको, 2 प्लेट्स के बीच इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया, इनके बीच का डिस्टेंस दे दिया, तो आप V निकाल लोगे। इलेक्ट्रोस्टैट आती है आपको, E इज इक्वल टू V/D, E इज इक्वल टू V/D फार्मूला यूज करके V इज इक्वल टू E × D। क्लियर। तो आप यहाँ पुट कर देंगे, लैम्डा की वैल्यू आएगी। अगली वीडियो में मैं आप लोगों को फाइंड डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आप लोग वैसे भी पढ़ लेते हो, लेकिन मैं दूंगा अपनी वीडियो में डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन का एक्सपेरिमेंटल जस्टिफिकेशन, डी ब्रॉगली वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन बाय डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट। हमारी अगली वीडियो होगी डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट के बारे में।
आप इन चीज़ों को रिवाइज़ करें, हमारी वीडियो लाइक करते रह रहे हैं, सब्सक्राइब करते रह रहे हैं, इसके लिए थैंक यू।